हेलो गाइस, बहरीन वालों कैसा है। आज मैं नया प्रोडक्ट लेके आया हूँ, खोल के दिखाएगा उसका अंदर क्या है। ये तो लिनोवो का HT38 ब्लूटूथ हेडसेट है। वाइट कलर का है, जो मैंने ले लिया है वो वाइट कलर है। दो कलर आता है, ब्लैक कलर और वाइट कलर भी आता है। मुझे वाइट पसंद आया तो मैं वाइट ले लिया। उसका फीचर्स सब अच्छा है, बहुत कीमती का है, चीपेस्ट प्राइस, ब्रांड भी बेहतर है। तो मेरे दोस्त ने सजेस्ट किया था तो इस हिसाब से मैंने लूलू से ले लिया था। ओके, ट्रू वायरलेस ब्लूटूथ हेडसेट। चलो खोलते हैं उसके अंदर क्या क्या मिलता है हमें। ओके, कम आउट, बाहर आ रहा है। ओके चलो, खोल दिया। तो एक पेटी है, दो हेडफोन ये लोग अलग अलग रखा है। पेटी वो हेडफोन रखने वाला सामान अलग है। उसके अंदर कैटलॉग है और एक कवर निकला है। बॉक्स तो खाली हो गया। चलो, अभी इतना चीज़ मिला है मुझे। अभी एक कवर के अंदर क्या है। ओके हाँ, कवर के अंदर हमें मिला है केबल मिला था। छोटा केबल है, सी टाइप का है, एक तरफ USB है। ये तो बड़ा कैटलॉग है, उसका ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगा। ठीक है, और कुछ नहीं है उसमें। तो हेडफोन दिखने में एज यूजुअल सभी हेडफोन की तरह ही है, कुछ अलग नहीं है। ओके, बहुत छोटा है, पकड़ने में थोड़ा अच्छा लगता है। वो सेंसर है कॉल अटेंड करने के लिए। ये उसका बॉक्स राउंड शेप है, शेप तो थोड़ा डिफरेंट है। नॉर्मली आपको पता है स्क्वायर टाइप आता था। खोलते वक्त ग्रीन लाइट चल रहा है, शायद बैटरी का पावर दिखाता होगा। यहाँ हेडफोन रखना है। चलो, बैटरी कम हो गई इसलिए लाल कलर चल रहा है। तो ये हो गया हमारा हेडफोन।